Good morning, students. I welcome you all on e-learning platform of Nosegay Public School. I am KC Khatri, and today we are going to discuss about chapter number 1 from business studies. Okay, look at the board. Chapter number 1 is business, its nature and purpose. Right, but before to start, I want to discuss with you that the business is called an economic activity. First of all, you have to understand that every human on earth is to perform certain activities, and activities can be classified into two major classifications. One is called economic activities and second one is called non-economic activities. Okay, listen, आपको ये समझने की जरूरत है. When somebody is performing an activity, then no doubt उस activity को perform करने के पीछे उसका एक objective है, and objective is there are certain goals, and वो goals आपको achieve करने हैं by performing that particular activity, right? And when we are talking about economic activities, no doubt the objective or the goal, the ultimate goal of these activities are to earn monetary benefit. Certainly it's called profit, right? Profit is no doubt the ultimate goal when you are performing an economic activity. And when we are talking about non-economic activities and somebody is performing non-economic activities, then the ultimate objective or goal of this performance is not to earn money, right? Means, अगर कोई नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी परफॉर्म कर रहा है तो उसका अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव प्रॉफिट या मनी अर्न करना नहीं है. देन द क्वेश्चन इज व्हाई दे आर परफॉर्मिंग सच काइंड ऑफ एक्टिविटी. दैट द आंसर इज व्हेन समबडी इज हेल्पिंग पुअर सेक्शन ऑफ सोसाइटी, देन द ऑब्जेक्टिव ऑफ कि वो उस सोसाइटी की अपलिफ्टिंग के बारे में बात कर रहा है. एंड सर्टनली इसको हम बोलते हैं सोशल एक्टिविटीज. एंड नो डाउट मे बी आपने सुना होगा दिस वर्ड एनजीओ, राइट? नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन. ये ऑर्गेनाइजेशन जो है ये सोसाइटी के वेलफेयर के लिए काम करती हैं. बट ये आपको याद रखना है, व्हेन यू आर परफॉर्मिंग नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज देन द अल्टीमेट गोल इज नॉट टू अर्न मनी और बी मॉनेटरी बेनिफिट्स. सो आपके सिलेबस में हमें डिस्कस करना है इकोनॉमिक एक्टिविटीज एंड द अल्टीमेट गोल ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटीज टू अर्न प्रॉफिट, और वी कैन से द प्रॉफिट दैट इज इन द फॉर्म ऑफ मनी, राइट? तो इकोनॉमिक एक्टिविटीज कुड बी क्लासिफाइड इन टू अगेन in the three sections, or there are three branches, or there are three basic building block of economic activities jiske andar hum unko classify kar sakte hain. One is called that is business, second one is that is profession, and third one is employment, right? To ye aapke syllabus mein ye teen economic activities jo hain ye aapko discuss karni hai. And the major part is we are going to discuss about business, and this chapter is going to be very important and very interesting because we are the part of commerce, right? So you have to, first of all, you have to understand that this section, it is called business, right? And no doubt jab hum business ke bare mein baat karte hain, business is not only buying and selling. Business is समथिंग एल्स, है ना? बिजनेस के अंदर आपका प्रोडक्शन भी होगा, प्रोडक्शन यानी कि मैन्युफैक्चरिंग,
एंड बाइंग एंड सेलिंग, राइट। तो बिजनेस इज अ ब्रॉडर कैटेगरी जिसके अंदर आपको बहुत सारी एक्टिविटीज परफॉर्म करनी है एंड उसका अल्टीमेट जो गोल होगा, जो ऑब्जेक्टिव होगा, इज टू अर्न प्रॉफिट और मनी। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आई थिंक यू गेट इट, यू आर गेटिंग माई पॉइंट है ना फ्रॉम दिस बोर्ड। द एक्सट्रैक्ट ऑफ दिस बोर्ड इज द मेन पार्ट ऑफ इज दिस कि वी हैव टू अंडरस्टैंड दैट ह्यूमन एक्टिविटीज, राइट। यू हैव टू अंडरस्टैंड दैट व्हेन वी आर कंसीडरिंग और वी आर डिस्कसिंग अबाउट ह्यूमन एक्टिविटीज, then it could be classified into two section, one is economic and second one is non-economic activities. And the extract of this discussion is ki economic activities where we are earning money or profit, and non-economic activities are these activities we are performing to gain sympathy, attraction, love, or the ultimate objective is not to earn profit or money, right. So we are going to continue with the first one, that is business, right. Okay, look. Right. Now we are going to discuss about the first economic activity that is called business. Business is derived with the word called busy. मतलब business को जो भी perform कर रहा है, right? Certainly उसको हम बोलते हैं, right? Business man. राइट, या जनरल अभी हम उसको नए वर्ड से जो बिजनेस स्टार्ट करते हैं या बिजनेस को स्टार्टअप कर रहे हैं उसको हम एंटरप्रेन्योर के नाम से भी कंसीडर या जानते हैं। तो बिजनेस के बारे में जो बात करोगे तो बिजनेस के अंदर द फर्स्ट पर्पस ऑफ डूइंग बिजनेस इज टू अर्न मनी, एंड बिजनेस आप कर सकते हो विद द हेल्प ऑफ प्रोडक्शन, production of first in physical goods or the services, right. तो business करने के बहुत सारे तरीके हैं, तो बस generally जो हमारे mind में जो सबसे पहला जो एक clue आता है कि business करना है तो उसका मतलब है हमें production में involve होना पड़ेगा, और production हम goods का भी कर सकते हैं यानी कि physical materials का, physical articles का, और सेकेंड हम सर्विसेज का भी प्रोडक्शन कर सकते हैं, राइट। लेकिन सर्विसेज के केस में आपको याद रखना है सर्विसेज के अंदर वर्ड हम प्रोडक्शन यूज नहीं करते हैं, सर्विसेज में हम जो वर्ड यूज करते हैं वो करते हैं क्रिएट। सर्विसेज हमेशा क्रिएट होती हैं, प्रोड्यूस नहीं होती हैं, राइट। वो धीरे धीरे हम आप उसको बात को समझेंगे कि व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन प्रोडक्शन एंड क्रिएशन, राइट। तो गुड्स आर फिजिकल आर्टिकल्स और द अल्टीमेट दैट रिजल्ट और आउटपुट ऑफ अ प्रोडक्शन यूनिट, राइट। तो हम प्रोडक्शन करके, गुड्स का प्रोडक्शन करके भी बिजनेस कर सकते हैं। सेकंड है हमारे पास में, आपके पास में एक ऑप्शन है दैट इज कॉल्ड ट्रेड। तो आप बिजनेस कर सकते हो ट्रेड करके। ट्रेड इज रिलेटेड विद बाइंग एंड सेलिंग, राइट। व्हेन यू आर बाइंग समथिंग टू अर्न मनी और यू आर सेलिंग दैट आर्टिकल टू द एंड यूजर और कंज्यूमर और कस्टमर, तो भी आपको प्रॉफिट या मनी फॉर्म में उसका रिजल्ट मिलेगा, दैट इज कॉल्ड ट्रेड, बाइंग एंड सेलिंग, राइट। एंड नेक्स्ट वन इज दैट इज कॉल्ड एक्सपोर्ट एंड इम्पोर्ट। आप एक्सपोर्ट एंड इम्पोर्ट करके भी बिजनेस कंसिडर कर सकते हो, यानी कि बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हो। तो दैट इज ऑल अबाउट द वेज टू डू बिजनेस, राइट। ओके, दैट्स द ऑल, थैंक यू। ऑडियो भी क्लियर है मैम, बट कैन यू इम्प्रूव द ऑडियो क्वालिटी? ऑडियो क्वालिटी तो अब इम्प्रूव करनी पड़ेगी अपने को। हेलो, हाँ जी कमलजीत सर, आई थिंक ऑडियो इज क्लियर सर। हाँ नवदीप मैम, कैन यू हियर मी? I think we are recorded very well in audio form. Ajiyam sir, good morning sir. What is your query sir? I am ready to solve it.
आई एम ऑडिबल. ओके थैंक यू सर, थैंक यू, आई अंडरस्टैंड योर पॉइंट सर, गॉट इट. हाँ यस सर, वी आर रेडी टू टेक दैट सर. इन द लास्ट 5 मिनट वी आर हैविंग दैट क्वेरी सेशन एंड डेफिनेटली वी विल सॉल्व इट. Okay, this is the ending of the session. In next class, we are going to discuss about the other factors of related with business. Thank you. Mm-hmm.